हे गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल स्टडी पॉइंट्स। आज का हमारा टॉपिक रहेगा कार्डियक साइकिल। बहुत ही इजी वे में समझाने की कोशिश करेंगे जिससे यह टॉपिक आप लोग का क्लियर हो सके। फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग हार्ट के बारे में थोड़ा बहुत जान लेते हैं। जो हार्ट होता है उसमें 4 चैम्बर होते हैं। अपर वाले को आर्टरियम बोलते हैं और नीचे वाले को वेंट्रिकल बोलते हैं। यह हार्ट के राइट साइड में प्रेजेंट है इसलिए राइट आर्टरियम, ये हार्ट के लेफ्ट साइड में प्रेजेंट है इसलिए लेफ्ट आर्टरियम, और नीचे आने पर ये हार्ट के राइट साइड में प्रेजेंट है इसलिए राइट वेंट्रिकल, और ये हार्ट के लेफ्ट साइड में प्रेजेंट है इसलिए इसको लेफ्ट वेंट्रिकल बोलते हैं। जैसे हार्ट में 4 चैम्बर होते हैं वैसे ही 4 वॉल्व भी होते हैं। वॉल्व का कार्य होता है, ये जो होते हैं ये ब्लड के बैकवर्ड फ्लो को प्रिवेंट करते हैं। बैकवर्ड फ्लो यानी ब्लड का फ्लो अपोजिट दिशा में ना हो, इस वजह से ये वॉल्व उनको प्रिवेंट करते हैं। जैसे राइट आर्टरियम और राइट वेंट्रिकल के बीच के वॉल्व ट्राइकस्पाइड वॉल्व, लेफ्ट आर्टरियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच के वॉल्व मिट्रल वॉल्व या बाइकस्पाइड वॉल्व कहलाते हैं। और वहीं पल्मोनरी आर्टरी और राइट वेंट्रिकल के बीच के वॉल्व पल्मोनरी वॉल्व, और अरोटा, ये अरोटा हुए, अरोटा और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच के वॉल्व अरोटिक वॉल्व कहलाते हैं। अब आते हैं कार्डियक साइकिल के बारे में। कार्डियक साइकिल के 3 फेज होते हैं या 3 स्टेप होते हैं या 3 इवेंट्स होते हैं, कुछ भी बोल सकते हैं। कार्डियक साइकिल पूरा 0.8 सेकेंड का होता है और इसके 3 फेज होते हैं। फर्स्ट आर्ट्रियल साइस्टोल, सेकेंड वेंट्रिकल साइस्टोल और थर्ड होता है कार्डियक डायस्टोल। साइस्टोल यानी कॉन्ट्रैक्शन और डायस्टोल यानी होता है रिलैक्सेशन। जब राइट आर्टरियम में इम्प्योर ब्लड होते हैं और ये इम्प्योर ब्लड जो होते हैं वो बॉडी पार्ट से आए होते हैं, जो बॉडी के अपर पार्ट से, और ये बॉडी के निचले पार्ट से, जैसे इन्फीरियर वेना कावा और सुपीरियर वेना कावा हैं। ये बॉडी के अपर पार्ट से और बॉडी के लोअर पार्ट से डीऑक्सीनेटेड ब्लड को लेकर आते हैं राइट आर्टरियम में। ठीक उसी समय ये लेफ्ट आर्टरियम में जो ब्लड लेकर आता है पल्मोनरी वेन, ये लंग से लेकर आता है। जिस समय ये इम्प्योर ब्लड से फुल होते हैं उसी समय ये प्योर ब्लड से लेफ्ट आर्टरियम फुल होते हैं। अब जब दोनों आर्टरियम ब्लड से फुल होते हैं तब इसमें राइट आर्टरियम में हम लोग पढ़ चुके हैं कि राइट आर्टरियम में ऐसे नोड्स प्रेजेंट होते हैं, और जब ऐसे नोड्स से इलेक्ट्रिक इम्पल्स जनरेट होता है तो इम्पल्स की वजह से ये आर्टरिया जो होती है वो कॉन्ट्रैक्ट होने लगती है। कॉन्ट्रैक्ट यानी सिकुड़ने लगती है, और जब आर्टरिया कॉन्ट्रैक्ट करने लगती है तो ये जो ब्लड होते हैं अब कहाँ जाएंगे, वेंट्रिकल में चले जाते हैं। राइट आर्टरिया का जो ब्लड होता है राइट वेंट्रिकल में चला जाता है, और लेफ्ट आर्टरियम का जो ब्लड होता है लेफ्ट वेंट्रिकल में चला जाता है। आर्टरिया का कॉन्ट्रैक्ट करना कार्डियक साइकिल का फर्स्ट फेज कहलाता है, जो 0.1 सेकेंड का होता है, या इसको आर्टरियल साइस्टोल बोलते हैं। अब आते हैं सेकेंड फेज वेंट्रिकल साइस्टोल पर। जब ऐसे नोड्स से इम्पल्सेस एवी नोड तक आती हैं, एवी नोड से बंडल ऑफ हीज तक, बंडल ऑफ हीज से बंडल ऑफ ब्रांचेज एंड बंडल ऑफ ब्रांचेज से पुरकिंजे फाइबर्स तक जो इम्पल्सेस आती हैं, तो ये इम्पल्सेस वेंट्रिकल के दीवार पर पहुंच जाती हैं, और जब वेंट्रिकल के दीवार पर पहुंच जाती हैं तो इम्पल्स की वजह से वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होने लगते हैं, और वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होने लगते हैं तो इसमें जो होता है प्रेशर इंक्रीज हो जाता है। जब प्रेशर इंक्रीज हो जाता है तो ये जो ब्लड होते हैं हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर जाने लगते हैं। तो अब लो प्रेशर की ओर जाने लगते हैं तो जो ये ब्लड का फ्लो उल्टी दिशा में ना हो, फिर से राइट आर्टरियम में या फिर से लेफ्ट आर्टरियम में ना हो, इस वजह से ये जो वॉल्व होते हैं ये दोनों वॉल्व क्लोज हो जाते हैं, जिसको ट्राइकस्पाइड वॉल्व और मिट्रल वॉल्व या बाइकस्पाइड वॉल्व बोलते हैं। ये क्लोज हो जाते हैं, और जब ये वॉल्व क्लोज होते हैं तब हार्ट का फर्स्ट साउंड प्रोड्यूस होता है जिसको बोलते हैं लब। लब कब प्रोड्यूस हुआ, जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करते हैं और वेंट्रिकल में इंट्रावेंट्रिकुलर जो प्रेशर होता है वो इंक्रीज हो जाता है, तब ट्राइकस्पाइड वॉल्व और बाइकस्पाइड वॉल्व क्लोज होते हैं, तो उस समय हार्ट का फर्स्ट साउंड प्रोड्यूस होता है जिसको लब बोलते हैं।
अब ये जब वॉल्व क्लोज हो जाते हैं तो अब इन लोगों का ऑप्शन क्या होता है, बस राइट वेंट्रिकल के ब्लड का ऑप्शन होता है, ये जो होता है वो पल्मोनरी आर्टरी में जाने के लिए, और लेफ्ट वेंट्रिकल का जो ब्लड का ऑप्शन होता है वो अरोटा में जाने के लिए। तो राइट वेंट्रिकल का जो ब्लड होते हैं वो पल्मोनरी आर्टरी में चले जाते हैं, और लेफ्ट वेंट्रिकल का जो ब्लड होता है वो अरोटा में चले जाते हैं। इस फेज़ को कार्डियक साइकिल का सेकेंड फेज़ बोलते हैं, जिसको वेंट्रिकुलर साइस्टोल बोलते हैं, जो 0.3 सेकेंड्स के होते हैं। यानी 3 सेकेंड में जो वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होते हैं और ब्लड को आगे फ्लो कर देते हैं पल्मोनरी आर्टरी और अरोटा में। अब आते हैं थर्ड फेज, जो इसको बोलते हैं कार्डियक डायस्टोल। इस फेज में जो चैम्बर होते हैं वो रेस्टिंग फेज में होते हैं, मीन्स इसमें जो कोई ब्लड नहीं, इसमें ब्लड नहीं होते हैं, ये आराम की अवस्था में होते हैं, रेस्टिंग फेज में होते हैं। जब ये रेस्टिंग फेज में होते हैं तो ब्लड का फ्लो फिर से अपोजिट डायरेक्शन में ना हो, जैसे क्या कहलाता है, पल्मोनरी आर्टरी में जो ब्लड गए हैं और अरोटा में ब्लड जो गया है उसका उस ब्लड का जो फ्लो फिर से अपोजिट दिशा में ना हो, इस वजह से ये जो वॉल्व होते हैं वो क्लोज हो जाते हैं। ये जो पल्मोनरी आर्टरी का वॉल्व पल्मोनरी वॉल्व और अरोटा का जो वॉल्व होता है अरोटिक वॉल्व, ये क्लोज हो जाते हैं। इन वॉल्व को सेमिलुनर वॉल्व भी बोलते हैं। ये जब सेमिलुनर वॉल्व क्लोज हो जाते हैं तो उस समय जो हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है उसको बोलते हैं डब। डब हार्ट साउंड कब प्रोड्यूस होता है, जब कार्डियक रेस्टिंग फेज में होता है तो पल्मोनरी वॉल्व और अरोटिक वॉल्व, जिसको सेमिलुनर वॉल्व भी बोलते हैं, ये क्लोज हो जाते हैं। उस समय हार्ट का सेकेंड साउंड प्रोड्यूस होता है जिसको बोलते हैं डब। यानी आर्ट्रियल साइस्टोल, वेंट्रिकुलर साइस्टोल और कार्डियक डायस्टोल, ये तीनों मिलकर एक कार्डियक साइकिल बनाते हैं। एक कार्डियक साइकिल में एक हार्ट बीट बनता है और एक हार्ट बीट में 2 हार्ट साउंड प्रोड्यूस होते हैं, लब और डब। लब कब प्रोड्यूस होते हैं, जब वेंट्रिकल जो कॉन्ट्रैक्ट होते हैं और ट्रैकेस्पाइड वॉल्व और बैकस्पाइड वॉल्व क्लोज होते हैं, उस समय लब प्रोड्यूस होता है। और जब कार्डियक रेस्टिंग फॉर्म में होता है तो उस समय सेमिलुनर वॉल्व क्लोज होते हैं, तब प्रोड्यूस होता है डब। आई होप आप लोग को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर फिर भी कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में मेंशन ज़रूर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो।